अम्मा तेरा पुत्र आया जेड़ा चेहरा चुमदी रही है पर थप्पड़ मार दे रहे नी अम्मा जेड़े पुत्र दे दाज उठाती रही है अज परावा ने मैनू अंधेरे खूज सटे आई अम्मा तेरा यो पुत्र आया जिदा हुसन वेख के चुम के सीने लादी रही है अज परावा ने खोटे सिंगिया दे पावे चे आई अम्मा अज मेरे हाथा च बेड़िया आ गई अज मेरे पैरों च बेड़िया लग गई नी अम्मा तेरा पुत्र कैदी बन गया अज तुसी उदिया अपने पुत्र दा हाल वेख दिया रब दे नबी अपनी मां दी कबर ते जारो गदार रोए कदे सरा दे एते कदे पवांदे यूसुफ रोवे ते कुरलावे उठ अपा मैं तेरा यूसुफ आया अज लाल सीने दे ला अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا بسم الله الرحمن الرحيم وجاءوا آباءهم عشاء يبكون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين इमदाद कुन अजरन जो गम आजाद कुन दर्दीन दुनिया शाद कुन या हो से आजम दस्तगीर गंज बख्शे फैज़े आलम मज़हरे नूरे खुदा के सारा पीर कामिल कामिला रखनुमा ख्वाजा अमीर उद्दीन वली खुतबे आलम पना बहाले मागरीबा वो खुदा रा यक निगा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما مل کے پڑھیا الصلاۃ والسلام علیک یا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلک وصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین سارے پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا الصلاۃ والسلام علیک یا سارے مل کر بولو یار یا رسول اللہ سارے مل کر بولو یار یا इंज नहीं सारे आखो सारे मिल कर बोलो यार या रसूल अल्लाह सारे मिल कर बोलो यार या रसूल अल्लाह बेड़ा हो जासी फिर पार बेड़ा हो जासी फिर पार यार रसूल अल्लाह सारे मिल कर बोलो यार रसूल अल्लाह सारे मिल कर बोलो यार यार
लख दुनिया ते सोने हो सन मदनी पाक तो थले थले लख दुनिया ते सोने हो सन मदनी पाक तो थले सारी दुनिया रब वल तक दी सारी दुनिया रब वल तक दी रब तक दे तेरे वल्ले यार सुन ला सारे मिल कर बोलो यार यार ए महीना हजरत अली पाक दी विलादत है जिदा करके मैं कलाम शुरू की था ओ शेर आ गया जमदिया रखिया बंद अली ने बोलिया बोलिया अखिया जमदिया रखिया बंद अली ने बोलिया बोलिया अखिया कुछ भी समझना आवे बड़िया वेखिया बोलिया अखिया ने आप हुजूर ने गोद च हाफिज ने आप हुजूर ने गोद च हाफिज अली ने खोदिया अखिया या रसूल अल्लाह सारे मिल कर बोलो यार यार रसूल अल्लाह बेड़ा हो जा यार यार अल्लाह रब العالمین دی حمد و ثنا تو بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات مبارکہ تے ہدیے درود و سلام دا نذرانہ عرض کرنے تو بعد واجب الاحترام سامعین محترم بزرگو دوستو ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اج دا اے پاکیزہ جمعۃ المبارک دا اجتماع جس دے اندر بندے فقیر بھی حاضر ہے آپ باپ بھی حاضر ہو پچھلے جمعے احباب نے قصہ حضرت یوسف علیہ السلام دا پہلا حصہ سماعت فرمایا تو وعدے دے مطابق اج اسیں قصہ یوسف علیہ السلام دا دوسرا حصہ بیان کرنے دی کوشش کریں گے تو چونکہ اے دہاڑا اگلا حضرت مولا علی پاک دی ولادت ہے تو چونکہ اسیں سنی ہاں تو حضور دی ہر نسبت دا حیا کرنے ہاں تو ਡੰਡੀ ਨਾ ਕਦੇ ਮਾਰੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਮਾਰਨ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਡੰਡੀ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਗਾਟਾ ਨੱਪਣਾ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਤੋ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਖਰ ਤੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਪੜਦਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਸੁਣੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਅਲੀਆਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ ਦਾ ਸੀ ਅਲੀ ਅੱਜ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ ਦਾ ਅਤੇ ਸੁਣੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਸੁਣੀ ਅੱਜ ਵੀ ਅਲੀ ਦਾ ਜੇ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਢੰਕੇ ਦੀ ਚੋੜ ਤੇ ਸੁਣੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਢੰਕੇ ਦੀ ਚੋੜ ਤੇ ਸੁਣੀ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਕੀਦਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰਾ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਕਮਾਲ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕਮਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜੋ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਦਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਜਿਤਨੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਇਨਸਾਨ ਆਜਿਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਮਾਲਕ ਫਿਰ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦੇ ਮਾਲਕ ਫਿਰ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦੇ ਅਸਾਂ ਮਾਲਕਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਮਾਲਕ ਸਾਡੀ ਵੀ ਕੰਡ ਲੱਗਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਇਜਾਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਬਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਜ਼ੇਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹੱਬਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹਨ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਉਰਦਾਰ ਰਹਿਣ ਦੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਤਾਂ ਫਰਮਾ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੁਆਮਲਾਤ ਵਿੱਚ ਆਸਾਨੀਆਂ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਏ ਅਜੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਆਪ ਅਬਾਬ ਨੇ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਲਿਆ ਲੈ ਕੇ ਖੂਹ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆਏ ਕਮੀਜ਼ ਉਤਾਰ ਲਈ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਰੱਸੀ ਬੰਨ੍ਹ ਲਈ ਰੱਸੀ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਅੰਧੇਰੇ ਖੂਹ 'ਚ ਲਟਕਾਇਆ ਤੋ ਕੁਦਰਤ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਇੰਝ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਜਬਰੀਲ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਯੂਸਫ ਦਾ ਪੈਰ ਨਾ ਭਿੱਜੇ ਤਖ਼ਤ ਲੈ ਕੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਆਏ ਪੈਰ ਭਿੱਜਾ ਨਹੀਂ ਤਖ਼ਤ ਆ ਗਿਆ ਤਖ਼ਤ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਜਦੋਂ ਖੂਹ 'ਚ ਆ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਖੂਹ ਸੀ ਅੰਧੇਰਾ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਬੀ ਖੂਹ 'ਚ ਆਇਆ ਨਾ ਤੇ ਅੰਧੇਰੇ ਖੂਹ 'ਚ ਚਾਨਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅੰਧੇਰਾ ਖੂਹ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ
ते मुफस्सरीन ने ए तो तकलीफ या बस खूह रोशन नहीं होया, उस खूह दा पानी भी मिठा हो गया। अच्छा ईमानदारी ना दसो, जेड़े खूह च जावे रब दा नबी यूसुफ, उस खूह दा पानी ते होंदा मिठा, क्योंकि बिच यूसुफ आया है। बिच बोलो, बिच जिस खूह च यूसुफ चला जाए उस खूह दा पानी मिठा हो जाता है कि बिच यूसुफ आया है। ईमानदारी ना दसो, मुकदरा ते नाद करो उस नबी ते उम्मतियां, खूह दा पानी मिठा होया कि यूसुफ बिच गए, उस नबी ते उम्मतियां खूह दे किनारे ते खलो के जूर अपना लुआबे दहन सुट दें ते खारे खूह मिठे हो जाते हैं। लुआबे दहन जूर पान ते खारे खूह मिठे हो जान। मौलवी जी दलील, मैं क्या दलील है? दीसे पाके नबी पाक अलैहि सलाम सहाबा दे नाल जा रहे हैं, हजूर फरमाया सहाबा खूह दा पानी पी लई है, सुनया नहीं। मैं क्यों सुनया? सहाबा ने खूह कड़वा है, इहदा नां सहाबा ने। हजूर फरमाया असीं नां ना बदल लईए। सोना की नां रखना है? नबी पाक अलैहि सलाम फरमाया जी खूह दा नां ना नुमान रखने आ। नबी पाक अलैहि सलाम ने नां बदलिया। हजूर फरमाया सहाबा पानी पियो, सहाबा फरमांदे पानी पीता ते पानी मिठा। इसे खूह दा पानी पहले कड़वा सी, फिर ना बदलिया ते पानी मीठा। मेरा विदान कहंदा, कुदरत भी कहंदी होनी सोणिया तुसा ना बदल दिता, असा जायका बदल दिता है। ना तुसा बदलिया ते जायका असा बदल दिता है। अल्लाह दे नबी यूसुफ अलैहि सलाम उन खूह विच आ गए ते भरावा सोचिया कि हुण यूसुफ नूं सट दिता है ते दुपहर दा वेला है ते हुण दुपहरी दुपहरी घर नहीं जाना, शाम पैंदी है ना ते घर चलने आ। कमीज यूसुफ अलैहि सलाम दी उतार लई है ते करिए की? विचों इक बोलिया इन करने आ, बकरी फड़ के ज़बह करने आ ते ओदा खून कढ के कमीज ते ला लैने आ ते खून आलूद कमीज लै के घर जावांगे। जे बाबा पूछेगा ते कमीज सामने रख के आखेंगे यूसुफ नूं भेड़िया खा गया है। मशवरा तय पाया, बकरी पकड़ी ज़बह कीती, ज़बह करके ओदा खून यूसुफ अलैहि सलाम दी कमीज ते ला लिया। कमीज लै के ना हुण शाम दा पिछला पैर ते यूसुफ अलैहि सलाम दे भरा रोंदे घर वल आ रहे। वजा ऊ आबा हूं इशा आई यब कून, दोपहर दे वेले नहीं आए, शाम दे वेले। केड़े वेले? जदो पईयां ना शामा ते यूसुफ अलैहि सलाम दी कमीज फड़ी ते रोंदे ही आ रहे ते इधर रब दे नबी यकूब अलैहि सलाम नूं उड़ीक लगी है, कदों आवेगा मेरा यूसुफ? प्यारा सी ना बाप दा, अखां दा तारा है। अल्लाह दे नबी यकूब अलैहि सलाम नूं पुत्तर दीआं रावां वेखदे ने ते मेरा विदान रब दा नबी भी कहंदा उन्हें रस्ता उड़ीका, मैं दिल पर अपने दा महल उचे ते चढ़ के जिस वेले दिल काली पावे ते मैं रोवाया बाली दे गुलाम। अल्लाह दे नबी यकूब अली सलाम नो पुत्र दी उड़ीक लगी है, सुबह दा यूसुफ गया है शाम बह गई है, अजे तक मेरा लाल यूसुफ नहीं आया। इधर बाप अपना पुत्र पिया उड़ीक दा है, उधर यूसुफ अली सलाम दे वीर कमीद लेके रात दा वेला रब दे नबी दे वीर रोंदे घर वाले आ रहे। जदों अल्लाह दे नबी यकूब अली सलाम ने पुत्रा दा रोना सुनया जल्दी दे नाल बार आ के फरमाया पुत्रो क्यों रोंदे हो, दसो रोण दी वजह की है? यूसुफ अली सलाम दे परा कह लगे बाबा जी की दसीए, असी शिकार दे गए सा यूसुफ नु बेड़िया खा गया है। जदों अल्लाह दे नबी यकूब ने इन्नी गल सुनी अल्लाह दे नबी जमीन ते गिर के बड़ी देर होश नहीं आया। जदों अल्लाह दे नबी यकूब ने अख खोली अपने पुत्रा वल वेख के फरमान लगे जे मेरे यूसुफ नूं भेड़िया खा गए दसो तुहाडे को की सबूत है? उन्हां यूसुफ अली सलाम दा कमीज इंज करके अपने अब्बे दे सामने कर दिता। कह लगे अब्बा जी असी कमीज नाल लैके आया। जदों अल्लाह दे नबी यकूब ने पुत्र दा कमीज वेखिया कमीज दे खून वेखिया रब दे नबी रोण लग पे। अल्लाह दे नबी यकूब दियां अखां च अथरू आ गए, कमीज बिंदिया बिंदिया इंज करके कमीज खोलिया। अल्लाह दे नबी यकूब नूं इत्मीनान हो गया, पुत्र कहन लगे अब्बा पहले रोना सा हुण इत्मीनान कदाई।
अल्लाह दे नबी यकूब अली सलाम ने फरमाया जो तो मैं कमीज दे खून वेखिया मैनू इंज लगा मेरा यूसुफ मर गया है। जो तो कमीज खोली है उत्ते भेड़िए दा दंद भी नहीं बजिया कमीज वेख के पता लग गया है मेरा यूसुफ बच गया। यूसुफ मर गया ते कमीज वेख के इत्मीनान आ गया कि मेरा यूसुफ बोलो मेरा यूसुफ बच गया है। अच्छा भी ये तो सुनिया दा कीदा भी है अकल दे अन्ने मौलवी बोले तंदुरुस्त नहीं ओ बोलो दे सही अकल दी अन्ने तेरे पंजाबी जाका जिन्हां नूं अबू दा पता नहीं मौलवी जी पता सी पर तुसा बस खूह ही वेखे ओ यकूब नबी बस खूह नहीं वेखदा मिस्र दा तख्त भी पिया वेखदा नबी जानदा सी जे मैं हुणे लैके आया ते मिस्र कदों जावेगा बादशाह कदों बनेगा लियाउणा नहीं ओथों यूसुफ मिस्र जाना है ते बादशाह बन के मिस्र दे तख्त ते बैठना है। अच्छा सादा जी मिसाल देना ताकि बात पल्ले पै जाए किसे दा होवे पुत्तर लाडला ते यार बेली इकट्ठे होके अब्बे नूं आके आखन जी तुहाडा पुत्तर लाडला ते असीं सैर लई चलने आ ते इन करो पुत्तर नूं साडे नाल जाण दिओ ते राती वापस आ जांगे ते असीं लै आवांगे। अब्बा जो अपने पुत्र नूं करे तैयार ते तैयार करके रोटी नाल दे दे पानी नाल दे दे मेरे पुत्र नूं पानी पियाया जे रोटी खवाया जे ध्यान रखिया जे उच्ची नीवी थां दा ख्याल रखियो ते यार बेली लै जाण ते राती रोंदे आउण ते आ के कहंदी असीं आ गए आ ते तेरा पुत्र मर गया है तेरे पुत्र नूं कोई जानवर खा गया है। अब्बा इन्ना ते करेगा ही ना कि चलो यार जिहड़ी जगह ते जानवर खाधा उत्थे लै चलो सारा ते नहीं खा लिया कोंगली बची होणी वो हड्डी बची होनी चलो तो जुत्ती पई होनी है मैनू उत्थे लै जाओ मैं वेखा तो सही मेरा पुत्र खादा कित्थे आ। मैं कहा मौलवी अजे भी पता नहीं लगा दुनियादार दा अब्बा होवे ते इन्ना तू अकल रखदा है इन्ना पता रखदा है कि जिथे मेरे पुत्र ते हमला होया मैं उत्थे पहुंच के वेखा तो सही सारा तो नहीं खादा। मैं कहा यकूब नबी ते गल नहीं की मैनू उत्थे लै जाओ नबी नहीं आखिया नबी आखे भी किवें नबी जानदा सी यूसुफ जिंदा है यूसुफ जिंदा है बस थोड़ी जी जुदाई है जिवें ओ राजी है ओवें मैं राजी हां। ये जिहड़ा अल्लाह दे नबी यकूब अलैहि सलाम दा रोना सी ना ये पुत्र दी मौत दा रोना नहीं सी यकूब नबी दा रोना पुत्र दी जुदाई दा रोना है। इसे बात मियां साहब फरमांदे ने यार जिन्हां दे प्यारे बिछड़म एते कौन रोंदे फिर थोड़ा ए सौ रोगां दा रोग मुहम्मद ए जिस दा नाम भी छोड़ा। अल्लाह दे नबी यकूब दा रोना पुत्र दी मौत दा रोना नहीं नबी दा रोंदा रही मेरा पुत्र विछड़ गया है नबी दा रोंदा रहा मेरा पुत्र भी छोड़ा पा गया नबी दे पुत्र दी जुदाई च रोंदा रही कौन है ते वाली दे गल्लां मापिया दा प्यार जग तो नीरा लायोंदा ई अज किसे मां दा पुत्र परदेस चला जाए मां अपने घर दे अंदर हांडी चंगी पका लवे हांडी दे कोल बह के मां जारो गदार रोंदी है ते पुछिया जे माई तेरे रोण दी वजह की है ते माई रो के आखेगी हांडी चंगी बनाई है मेरा पुत्र परदेस है अज कदे मेरा पुत्र भी पाकिस्तान आउंदा ते मेरे नाल रोटी खा लैंदा जे किसे दा बाप जुत्ती कपड़ा चंगा लै के आवे पुत्र परदेस च ओवे ते बाबा रो पैंदा है अज मेरा पुत्र आउंदा जिवें दा मैं बनाया है ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਦੇਦਾ ਜਦੋਂ ਪੁੱਤਰ ਪਰਦੇਸਾਂ 'ਚ ਜਾਣ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੋਲ
ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਬੀ ਯਕੂਬ ਦਾ ਰੋਣਾ ਏ ਇਹ ਮੌਤ ਦਾ ਰੋਣਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਰੋਣਾ ਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਯਕੂਬ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦਿਨੇ ਵੀ ਰੋਣਾ ਤੇ ਰਾਤ ਵੀ ਰੋਣਾ ਇਹ ਤਾਂ ਯੂਸਫ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਖੂਹ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ ਜਾਣਾ ਕੋਈ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਲੈ ਜੇ ਜੇ ਯੂਸਫ ਖੂਹ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ ਯੂਸਫ ਘਰ ਆ ਜਾਵੇਗਾ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ 'ਚ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਇਧਰ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਖੂਹ ਦੇ ਚੱਕਰ ਮਾਰਦਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਕਾਫੀਲਾ ਖੂਹ ਦੇ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਬਿਆ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਏ ਅੱਜ ਤਰੇ ਦਿਹਾੜੇ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਖੂਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਪਰ ਰੱਬ ਦਾ ਨਬੀ ਕੱਲਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲਈ ਏ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨੀ ਏ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਿਆ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਤਿੰਨ ਦਿਹਾੜੇ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਖੂਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਫੀਲਾ ਬਿਆ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਏ ਜਦੋਂ ਕਾਫੀਲੇ ਬਾਲਿਆ ਵੇਖਿਆ ਖੂਹ ਤੇ ਪਰਾਣਾ ਏ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਏ ਨਾਲ ਚਾਨਣ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਏ ਕਾਫੀਲੇ ਬਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਖੂਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਣੀ ਕੱਢ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਜਦੋਂ ਨੌਕਰਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਖੂਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡੋਲ ਲਟਕਾਇਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਲੱਗਦਾ ਏ ਪਰਾ ਕੱਢਣ ਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਏ ਯੂਸਫ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਡੋਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਆਸਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਜਬਰੀਲ ਆ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਨਬੀ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾ ਰਹੀ ਡੋਲ ਪਕੜ ਕੇ ਮਾਰ ਆ ਜਾ ਅਸਾਂ ਨਬੂਵਤ ਵੀ ਦੇਣੀ ਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਵੀ ਦੇਣੀ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਭੇੜੀਆ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਯਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇਰਾ ਭੇੜੀਆ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਆਓ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਯੂਸਫ ਖਾਧਾ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਬੋਲੋ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰਾ ਜਾਓ ਭੇੜੀਆ ਲਿਆਓ ਉਹਨਾਂ ਬੁੱਢਾ ਠੇੜਾ ਇੱਕ ਭੇੜੀਆ ਫੜਿਆ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਯਕੂਬ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਇਹਨੇ ਖਾਧਾ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕਈ ਕੰਮ ਅਕਲ ਬੰਦੇ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਭੇੜੀਏ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਜੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਯੂਸਫ ਖਾਧਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹਸ਼ਰ 14ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲ ਇਹ ਉਲਮਾ ਦੀ ਤੁਹੀਨ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਭੇੜੀਏ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਗੱਲ ਫੜੇ ਕਰੇ ਉਹਨੂੰ ਕੰਨੋਂ ਫੜ ਕੇ ਟੱਕਰ ਮਰਵਾ ਦੱਸ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਭੇੜੀਏ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਭੇੜੀਏ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਲਿਖੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਯਕੂਬ ਭੇੜੀਏ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਤੈਨੂੰ ਤਰਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰਾ ਯੂਸਫ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਭੇੜੀਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਜਿਸਮ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੇ ਉਂਝ ਹੀ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜਿਸਮ ਖਾਣਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਹਰਾਮ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਬੀ ਤੇ ਖਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਕਤ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨੋ ਹੁਮਰਾਨ ਨਿਆਜ਼ੀ ਪੀਰ ਸ਼ਬਾਸ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਭੇੜੀਆ ਚੰਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹਲਾਲ ਹੀ ਖਾਣਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਜਿਸਮ ਖਾਣਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਹਰਾਮ ਕੀਤਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭੇੜੀਏ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਅਕਲ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਇੱਧਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਹਰਾਮ ਦਾ ਮੁਰਤਕਿਬ ਬਣਾਂਗਾ ਭੇੜੀਆ ਹਰਾਮ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹਲਾਲ ਵੀ ਖਾਈ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਹਰਾਮ ਵੀ ਖਾਈ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਕੋਠੀਆਂ ਬਣਾਈ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਕਾਰਾਂ ਲਈ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਉਹ ਬਣੀ ਗੱਲ ਆ ਉਹ ਖਰੇ ਇਹ ਬਾਂਦਰ ਮੂਹੇ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦਾ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੱਸਿਆ ਬੜਾ ਤਗੜਾ ਹੈ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਘਰ ਹੈ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਤੂਰੇ ਖੁੱਲੀ ਜਾ ਤੇ ਛੱਡੀ ਦੇ ਮੈਂ ਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਭਾਵੇਂ ਘਾਟਾ ਲਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਮੇਰੇ ਸੰਗੀ ਮਨਾ ਕਰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਕਿਹਾ ਕਰ ਮੈਂ ਪਰਸੋਂ ਤਕਰੀਰ ਚਾੜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੇ ਜੁੰਮੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਮੇਰੀ ਆਈ ਡੀ ਫਿਰ ਬਲੌਕ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਈ ਡੀ ਨਾਲ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਣਾ ਭਾਵੇਂ ਘਾਟਾ ਲਾ ਦਿਓ ਗੱਲ ਤੇ ਅੱਕਦੀ ਹੈ
वो इथे नहीं उथे हिसाब देना पैना है। एक सुनना त्रै शगिर्द कट्ठे होके अपने उस्ताद को उस्ताद जी ये हिसाब की होंगे उलामा कहते हैं क्यामत का दिन होगा उत्ते हिसाब होगा तो सानू समझाओ तो सही उस्ताद 100 रुपया जेब चो कटिया 70 एक दिते 20 एक दिते 10 एक दिते तो फिर मैं जाओ खाओ पीओ पैसे तुहाडे ने तो कल दोपहर वेले ना जो चौक जो तंदूर है ना उत्थे मैं रोटियां लैन आवांगा तो तुम उत्थे आयो उत्थे दसांगा हिसाब की है। वह 17 वाला बड़ा लुड़ियां पावे जिदे को भी सन उन्हें बोतल ली भी मुक गए जिदे को 10 सन उन्होंने बिस्कुट लिया 10 मुक गए जिदे को 70 सन कदे कुछ खावे कदे कुछ खावे कदे कुछ खावे त्रै चार छावा खादियां तो 70 फिर मुके उस आख्या तो मौज बन के उस्ताद ने 70 रुपये दे छे और जो अगला दिन हो दोपहर का वेला तो उस्ताद साहब तंदूर से खड़े सन तीन ही चले गए उस्ताद जी हिसाब की होंगे फिर मैं 17 वाला खेड़ा उतो ही नंगी 17 वाला जल्दी गां है जी मैं 70 खा दें वह तंदूर चलता जी पा उस्ताद उत्ते परात रखी ना तो 17 वाले कह लगे परात रख पैर ये खलो के मैनू दस 17 का की खाधा जी थले अग बलती सी पई परात गर्म सी वह उत्ते खलोता कदे ऐ पैर चुके कदे ऐ पैर चुके अच्छे फलानी शह कर दी फलानी शह वो जिन्ना चेर 70 दसे को 30 सैकेंड या मिनट तो लगा ही होना उन्ना चेर पैर सड़ गए थले 20 वाला भी है तो 10 वाला भी आंदा शुगर है उत्ते खलोना तो दस्ती कहना बोतल पीती थले वो 10 वाला आंदा मैं तेरे तो भी चंगा मैं चढ़ दे चढ़ दे आखना बिस्कुट खाधा तो थले तो यह हसन वाली गल नहीं गौर करने वाली गल है जिन खा देना 70 ओदे पैर सड़ गए तो फिर दिता हिसाब तो जो पैर सड़ गए ना तो उस्ताद ने फरमाया ये हिसाब है क्यामत का दिन होना है उत्थे एक अदालत लगनी है उत्थे पूछा जाना है तो जिन्हें गरीबा नमाणिया दौलत मिली है ना थोड़ी उन्हें जल्दी जल्दी आखना यार इन्ने को लभे सन इतने इतने खर्च किए ने तो जिन्हें बनी गाले बनाए ने ना इन्हों हिसाब देंद्या देंद्या पैर भी सड़ जाने ने मत भी सड़ जानी है उत्थे देना पैना इतने बड़ा माल जोड़ी आ गल्ला गलत ने भेड़िए को नहीं गल आखी उलामा की कदर करो उलामा की तुहीन ना करया करो ये उलामा की तुहीन है अभी तक ग्रामी एक कदर अल्लाह नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम खूह के अंदर सन डोर पकड़िया बहर आ गए जदों वेख्या ना नौकर ने हुसन नबी का एडा सोहना यूसुफ इधरों भरा आते सन खूह के चक्कर लाने लई जो भरा आके खूह च झाती मारी ना तो खूह जग मग करता सी जो यूसुफ निकल गया तो खूह च अंधेरा पता लग गया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम खूह च नहीं उन्हें वेख्या काफिला पे जाता है तो दौड़ के काफिले वाले के पिछे आए तो कह लगे साढ़ा एक गुलाम है जो दौड़ गया है तो सानू पक्का पता है कि गुलाम तुहाडे कोल है तड़ी लाई तो उन्हें यूसुफ अलैहिस्सलाम नू सामने कर दिता लो भी सुनो के कलेजा फट जाएगा कौन है दिवाली दे गुलामों जो परावां दे सामने आ गए यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने परावां दे सामने आ गए ते परा के लगे साडा गुलाम है असीं इहनू वेचना चाहने काफिले दा माल सरदार कह लगा किन्ने दा वेचना रे ते परा के लगे गुलाम भी है ऐ पावाला भी है काफिले दा सरदार कह लगा एदे च ऐब की है के परा कह लगे तोड़ जाता है नाले झूठ बोल दे नाले झूठे खाब सुनाता है वो कह लगा दस किन्ने दा बेचना ही परा कह लगे तू ही दस दे किन्नी कीमत देवेगा काफिले दा सरदार कह लगा मेरे कोला भी खोटे सिक्के ने परा कह लगे चल खोटे ही दे दे साडे कोलो गुलाम ले जा कौन है दे बाड़ी दे गुलाम यूसुफ अली सलाम दे परावा ने खोटे सिक्किया दे पा वेचिया जदों वेचिया कहन लगे ये हाथ पैर बन लियो ये दौड़ जाता है नाले झूठे खाब सुनाता है ओना इन्ना दिन भी यूसुफ अली सलाम दे हाथ भी बने ते पैर भी बन ले इधर रब दे नबी यूसुफ रोंदिया रोंद मुस्कुरान लग पे परा कह लगे दस यूसुफ हसदा क्यों है अल्लाह दे नबी ने फरमाया एक दिहाड़े मैं शीशा वेखिया सी
अपना हुसन वेख के मेनू बड़ा नाज आया। यूसुफ एडा सोना बनया है, कदी तेरी बोली लगे बड़े उच्चे मुल लगने। यूसुफ जे किसे मंडी च तेरी बोली लगे ते बड़ा मुल लगना है। यूसुफ तेरा हुसन बड़ा महंगा विकना है। अल्लाह दे नबी यूसुफ ने फरमाया मेरा रब मेनू दसना चाह रहा, यूसुफ हुसन दा मान नहीं करीदा, जे मैं वकान ते आवा ते खोटे सिक्कियां ते वका छड़ना। जे मैं वकाउण ते आवां ते खोटे सिक्कियां ते पा वेचना। लो भी मैं जल्दी जल्दी बात नेड़े लैके आवां। यूसुफ अलैहि सलाम नूं वेचिया ते खरीदण वाले हाथ भी बन्ने ते पैर भी बन्ने। जदों यूसुफ अलैहि सलाम दे हाथ ते पैर बन्ने ना, ते अल्लाह दे नबी यूसुफ अलैहि सलाम दे भरा खोटे सिक्के लैके जाण लगे ते पिछों आवाज मारी, पर मैं ठहर गया, ओ मालको जांदी वारी मिल के जाया जे। ते अपने खरीदार नूं यूसुफ अलैहि सलाम कहण लगे, जे इजाजत देवे ते चंद घड़ियां मैं अपने मालक नाल मुलाकात न करां, जिन्ना वेचे है मैं जांदी वार उन्हां नाल मुलाकात करनी है। दिल ते हाथ रख के सुनो हुण रब दे नबी दी भरावां नाल कैसी मुलाकात है। कौन है दीवानी दे गुलामो, अल्लाह दे नबी यूसुफ अली सलाम परावां दे करीब है। करीब आके रब दे नबी ने फरमाया मैनू वेच दे चले ओ, जांदी वारी सीने लग जाओ, पता नहीं मुड़ मिलना है कि नहीं मिलना। मेरे बाप दे पुत्तरो जांदी वारी मेरे सीने दे नाल लग जाओ। अल्लाह दे नबी यूसुफ अपने परावां नूं अपने सीने दे नाल ला रहे, नाले रब दे नबी फरमा रहे तुसी मैनू बड़ा मारे है, शादा तुहानू कोई भी ना मारे। तुसी मेरे ते जुलम कीता, शादा तुहाडे ते कोई भी जुलम ना करे। मैनू खोटे सिक्कियां दे पा वेचण वालियो, मेरा रब तुहाडे ते रहमत बरसांदा रहे। सारियां गल्लां करके अल्लाह दे नबी यूसुफ ने अपने भरावां नूं सीने नाल लाया ते सीने ला के फरमाया मैनू ते वेच दिता जे, पर मेरे अबू दा ख्याल रखिया जे। मेरा वडेरा बाप मेरे बाबे नाल प्यार करियो, मैं ते उंज रावी आं जिवें मेरा रब रावी है। कौन है दीवानी दे गुलामो, भरावां दे नाल मुलाकात हुई। अल्लाह दे नबी यूसुफ नूं खरीदण वाले हाथ पैर बन्ने खरीद के ले जा रहे। चलदिया चलदिया रस्ते च ओ जगह आ गई जिथे यूसुफ नबी दी मां दी कब्र है। हाथ बन्ने ने मावां वाले ओ मावां दी कदर करिया है। जदों अल्लाह दे नबी अपनी मां दी कब्र दे करीब है, यूसुफ अली सलाम अपने आप नूं सवारी तो नीचे गिरा लिया। रब दे नबी मां दी कब्र ते आ गए ते कब्र नूं कलावा मार के अल्लाह दे नबी यूसुफ कहंदे ने, अम्मा तेरा पुत्तर आया जेड़ा चेहरा चुमदी रही है परा थप्पड़ मार दे रहे नी। अम्मा जेड़े पुत्र दे दाज उठाती रही है, अज परावा ने मैनू अंधेरे खूज सटियाई। अम्मा तेरा यो पुत्र आया जिदा हुसन वेख के चुम के सीने लादी रही है, अज परावा ने खोटे सिक्कियां दे पा विच आई। अम्मा अज मेरे हत्थां च बेड़ियां आ गईयां, अज मेरे पैरां च बेड़ियां लग गईयां नी। अम्मा तेरा पुत्र कैदी बन गया ई, अज तुसी उंदियां अपने पुत्र दा हाल वेखदियां। रब दे नबी अपनी मां दी कब्र ते जारो गदार रोए कदे सदा दे ते कदे पवांदे। यूसुफ रोवे ते कुरलावे, उठ अप्पा मैं तेरा यूसुफ आया। अज लाल सीने दे ला परावां ने खोटे सिक्कियां दे पा वेचिया। अदीदाने ग्रामी कदर के परा खोटे सिक्के लेके जा रहे। रुको भी अजे ठहर जाओ।
भरा खोटे सिक्के लेके जा रहे, उधर खोटे सिक्के दे के खरीद लिया। मैं कहना ते बेचन वाले नु यूसुफ की कीमत दा पता है ते ना खरीदन वाले नु यूसुफ की कीमत दा पता है। ओ यूसुफ की कीमत ते जुलेखा जान दी है। मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी दी रूह तड़प गई। आपने दसिया कि मैं दसा यूसुफ की कीमत की है ते मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी फरमा दे ने जे कीमत यकूब करे दे बदले भी कबूल ना पूरी फरमा देने जे कदी यकूब नबी आते ना मैं यूसुफ बेचना है। बेचन वाला यकूब होंदा ते खरीदन वाली जुलेखा होंदी ते जुलेखा आखना सी जान ले लो ते एक बार वेख ही लैण दे हो। कीमत ते दूर दी गल है, कीमत बड़ी दूर दी गल है। बस जान ले लो एक दीद दे बदले मैं जान ही देनी हां। ए ते को पूछे जुलेखा को लो कि यूसुफ दी कीमत की है। ए ना खरीदन वाले नु पता है ते ना बेचन वाले नु पता। ए की जान देने नबी दा कदर। इसे वादे मैं ते कहना यो ना कदर नबी दा की जान ने ते दुनियादार कमीने कदर नबी दा जान तन वाले ते सौगे बेच पदीने कदर पानी दा ए मछी जाने मरगा भी कदर नबी दा सुफी जान में ते जाने असहाबी कदर फुला दा ये बोल बोल जाने ते साफ दिमागा वाली कदर फुला दा गिरज की जाने ते पुरदे खावन वाली कदर यूसुफ दा सर किया नो कदर नबी दा मालम खोसी एते कबरा वेच किया नो कदर गटावन एते ना शर्मावन एते शर्मा दूर हटाया तेन माशर दे एना पे कदरां ते बोल जान गिया बटे आया उस दिन आकड़ ते मगरूरी ते सब निकल मोहम्मद सरवर ओ जा तू नहीं उम्मत में उस दिन पता लगेगा नबी की कदर की है। यूसुफ अलैहि सलाम नु लेके जा रहे ना ते जो यूसुफ नबी मां दी कब्र ते रो रहे ना ते ओ नौकर मालिक इब्ने ज़कर दा जिन्हें यूसुफ अलैहि सलाम दे ऊंट दी मुहार पकड़ी है ना उन्हें वेखा सवारी खाली है ते कहन लगा मालिका वो दौड़ गया ही सही कहंदे सन ओदे मालिक कि दौड़ जांदा है। जो यूसुफ अलैहिस्सलाम नूं ढूंढण वास्ते पिछे आए ते रब दे नबी दे हाथ ते पैर बजे ते मां दी कब्र ते रो रहे
थप्पड़ मारे इन्हें थप्पड़ मारिया मैं इन्हों भी कुछ नहीं आखना फैसला तू आप ही करना है। इन्हें जुमले रब के नबी की जुबान से आए ना तो तूफान से आंधी आया तो औले आसमाना तो बरसे जो उन्होंने उपर बजे ना तो मालिक इब्ने जगर कह लगा काफिले वाले चो किसी ने गुनाह किया है तो जिन्हें यूसुफ अलैहि सलाम थप्पड़ मारे से कह लगा मेरे को गुनाह हो गया मैं वो कैदी को थप्पड़ मार बैठा उन्हें अपनी जुबान हिलाई है तो फिर बारिश नादल हुई है तो नाल औले पे बरस दें। मालिक इब्ने जगर समझ गया कि कोई आम नहीं अल्लाह का मकबूल बंदा है ते हाथ जोड़ के कह लगा माफी दे दे। यूसुफ अलैहि सलाम ने आसमानों वाले वेख के दुआ मंगी ते बारिश खत्म हो गई ओले खत्म हो गए ते मालिक इब्ने जगर कह लगा इन करो हाथ भी खोल दियो पैर भी खोल दियो बेड़ियां टिलियां कर दियो हुन गुलाम बना के नहीं इमाम बना के ले जाना है। यूसुफ अलैहि सलाम ने हुन लेके जा रहे इधर यूसुफ पे जांदा है उधर जुलैखा अगले जुमे इंशाल्लाह अल अजीज मैं ये तो शुरू करांगा फिर जुलैखा ने किंद दी उड़ी की थी ये चलो इकट्ठा कर लो चंदा भी नाले ते ज्यादा ज्यादा चंदा दियो नाले ये महीना कल दा दिहाड़ा हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु तआला नु आप दी विलादत दा दिहाड़ा है आमद ए मौला अली विलादत ए हजरत मौला अली अल्लाह दा शेर इस महीने मां दी गोदी जाया है। अच्छा अजय तुसा थोड़े मठे हो पंड होवे ना भारी दो मन दी ते को मलंग जिहा बंदा होवे ना उहनू आखो यार पंड चुकनी है उहनू नजर भी आउंदा कि पंड चुकी नहीं जानी उह हाथ पाउंदा ते आंदा या अली मदद उह भारी भी चुक लैंदा ते फिर इथों मनना पएगा नबी भी मदद करदा ते नबी दा वीर अली भी मदद करदा हजरत मौला अली पाक दी विलादत दा महीना ते सुन्नी गुलाम अली पाक दा भी सिद्दीक के अकबर दा भी ते सुन्नी दे मौला अली दी गुलामी दा नारा मार के आंदे मैं मुरीद हां अली दा ओए मैं मुरीद हां जेड़ा जेड़ा मुरीद हाथ चुक आखे मैं मुरीद हां अली दा ओए मैं मुरीद हां अली दा ओए मैं मुरीद हां अली दा ओए मुरीद हां अली दा मेरा पेशवा अली मैं मुरीद हां अली दा ओए मैं मुरीद हां अली दा मेरा पेशवा अली मेरे पीर दा सवाली ओ मेरे पीर दा सवाली दुनिया दा हर वली फरमाया सानू तो ना कोई आखे ए फरमाया मुस्तफा ने सानू तो ना कोई आखे मैं परा हां अली दा ओए मैं परा हां अली दा ओए मैं परा हां अंता ही फी दुनिया वल आखिरा मैं परा अली दा ओए मैं परा हां अली दा मेरा परा अली मैं परा हां अली दा ओए मैं परा हां अली दा ओए मैं परा हां अली दा मेरा परा अली मैं मुरीद हां अली दा ओए मैं मुरीद हां अली दा मेरा पेशवा सदा वसदा रहे सदा वसदा रहे या रसूल अल्लाह जिते हुंदा गरीबां दा गुजारा।